सबके नाम रखे हुए हैं। जी हाँ, मैं हूँ आपका फौजी भाई और मेरे मिनी ज़ू में जितने भी परिंदे हैं मैंने सबके नाम रखे हैं। इसका नाम है कालिया और इस देसी कुक्कड़ का नाम है रॉकी। और इसके बाद आते हैं ये छोटे छोटे चूज़े, इनका नाम है काला और पूरा। उसके बाद आता है हमारा ये प्यारा सा गजनी। इस गजनी के बाद बारी आती है हमारे इस स्टैफी की। ये हमारा इकलौता चौकीदार है, हर वक्त भौंकता रहता है और इनका नाम है चिंटू मिंटू। और इसके बाद बारी आती है हमारे इस नन्हे सर्वाइवर की। जी हाँ, ये वही चूजा है जो हमें कल बाहर से मिला था। ये चूजा बड़ी ही जख्मी हालत में है लेकिन ये फिर भी जीना चाहता है, इसलिए इसका नाम फिलवकत सर्वाइवर रखा हुआ है। लेकिन आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका कोई नाम सजेस्ट करें ताकि हम इसका नाम रख सकें और इस छोटे से सर्वाइवर को एक नाम से पुकारा करें और इसके लिए दुआ भी करते रहिएगा।